मैं आप लोग को आज बताने जा रहा हूँ एक खांसी के लिए, नॉर्मल खांसी हो या कोई भी खांसी हो, उसके लिए आप लोग को एक सिरप बताने जा रहा हूँ। ये सिरप है 6-DMR। ये आपको कोई भी कैसी भी खांसी हो, सूखी या नॉर्मल, इससे आपको फ़र्क पड़ेगा 1 दिन के अंदर। ये कंपनी का नाम आपको मैं बता दूँ, एलॉइस कंपनी करके है। इसका MRP ज़्यादा नहीं है, ये 100 रुपीज़ में आपको आ जाएगा। 100 रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। इसका मैं पैकिंग आपको बता दे रहा हूँ, कैसा पैकिंग है इसका। देखिए सर, ये इसका बॉटल ऐसा रहेगा। ये देखिए इसका बॉटल ऐसा रहेगा, देखो ऐसा। इसको आप 2 टाइम, एडल्ट हो तो 2 टाइम सुबह शाम 5 ml ले सकते हो। चिल्ड्रन के लिए 5 to 8 ईयर्स तक 2.5 ml 2 टाइम। इससे आपको फ़र्क पड़ेगा। देखिए कि इसका रिज़ल्ट अच्छा है। थैंक यू सर।